तो ये स्वागत है आपका अपने एशआर क्लासेस 91 में। और आज साथियों हम लेकर के आए हैं ई से रिलेटेड साउंड। ई को हम किस प्रकार से साउंड निकालते हैं, किस प्रकार से ई की ध्वनि निकलती है, आज उसी से संबंधित कुछ फॉर्मूला लेकर के आए हैं। देख लीजिए किस प्रकार से साथियों हमें पढ़ना है। किसी शब्द में किसी शब्द में ई के बाद दो कॉन्सोनेंट लेटर्स दिए हों और उसके बाद कोई ओवेल आया हो, तब ई को ए पढ़ा जाता है। साथियों ध्यान रखना है, यदि आपको कोई भी वर्ड दिया है और उस वर्ड में ई हो, ई के बाद दो कॉन्सोनेंट लेटर्स होने चाहिए, तो जो आपकी ई रहेगा उस ई का साउंड ए रहेगा। हाँ साथियों, क्या रहेगा? उस ई का जो साउंड है ए रहेगा। हम लोग उसको छोटी बड़ी की मात्रा ना पढ़ के ए पढ़ा जाएगा। आइए हम लोग यहाँ पर कुछ देख लेते हैं। जैसे साथियों आपका दिया है मेंटल। अब देखिए क्या है, MENTAL क्या दिया? ई के बाद दो कॉन्सोनेंट साउंड, ई के बाद दो कॉन्सोनेंट साउंड होने चाहिए। तो साथियों यहाँ पर हम देख रहे हैं, यहाँ आप देखिए, आप यम है, एम के बाद ई के बाद देखो दो आपके कॉन्सोनेंट दिए हैं, है ना। एम के बाद आपके जो हैं दो कॉन्सोनेंट दिए हैं, एन और टी, है ना, दो कॉन्सोनेंट दिए। तो इस प्रकार से साथियों जो है आपको पढ़ना है। और अगला आपका दिया है बेलो, बेटर, मेंबर, वेलकम, डिटिस्ट, डेंटिस्ट, मेंस, कंट्री, सेंचुरी, सेंटर, जेंडर और शेल्टर। तो इस प्रकार से साथियों आप इस नियम की सहायता से ई के साउंड को आसानी से समझ सकते हैं। तो आइए साथियों इसका एक दूसरा और साउंड देखते हैं। अभी आपका नेक्स्ट फॉर्मूला दिया है, यदि कोई भी आपको शब्द दिया जाता है, किस प्रकार से देख लीजिए। किसी किसी शब्द में ई के बाद एक कॉन्सोनेंट लेटर्स दिया हो और उसके बाद कोई वोवेल दिया हो, आपका कोई भी वर्ड दिया है, उस वर्ड में कॉन्सोनेंट लेटर दिया हो, ध्यान रहे ई के बाद एक कॉन्सोनेंट लेटर दिया होना चाहिए और उसके बाद आपका कोई भी वोवेल दिया हो, तो जो इसका उच्चारण रहेगा वो ई रहता है। उच्चारण क्या रहेगा साथियों? ई रहेगा। जैसे आपका दिया है रिमाइंड, डिजायर, डिमांड, डिसाइड, डिजाइन, अगला दिया है आपका डिलीशस, रिजेंट, रिसीव, रिलीजन, रिवेंज, रिकॉल, रिफिल, फीमेल, बिकम, विवर, विलांग। यहाँ तक साथियों आपका नियम है। और उसका बाद एक वर्ड दिया आपका रिस्पेक्ट। रिस्पेक्ट क्या है साथियों? यहाँ पर ये नियम फॉलो नहीं किया जाता है, तो इसे हम कह सकते हैं ये क्या है? अपवाद है ना। तो ये जो है एक अपवाद है। तो ये जो आपका दिया है रिस्पेक्ट, इसमें हम लोग इस नियम को फॉलो नहीं करते हैं। आइए आगे और देखते हैं। ई से शुरू होने वाले शब्द, जब साथियों हमारा कोई भी लेटर ई से शुरू होता है,
तो उसका साउंड या तो ई हो सकता है या फिर ए हो सकता है, जैसे स्कॉट, एम्प्लॉय, एस्टिमेट, एज, एल्डर, है ना, एल्डर, एम्पायर, 11, योक, इवेंट, इटर्नल, इप्सन, इलेक्शन। तो इस प्रकार से साथियों आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, क्योंकि यहाँ मिलेगा आपको इंग्लिश सीखने का बेहतरीन फॉर्मूले। तो आइए मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।